ਡਰਨਾ ਪੈਂਦਾ ਉਹ ਕਮਾਲ ਦੇਖ ਕੇ ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਨੇ ਇਰਸ਼ਾਦ ਫਰਮਾਇਆ ਮਹਬੂਬਾ ਪਹਿਲੀਆਂ ਨਬੀਆਂ ਨੂੰ ਮੌਜਜ਼ੇ ਦਿੱਤੇ ਨੇ ਮਹਬੂਬਾ ਤੈਨੂੰ ਮੌਜਜ਼ਾ ਬਣਾ ਛੱਡਿਆ ਹੁਣ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਗੱਲ ਅਰਜ਼ ਕਰਨੀ ਨਾ ਗੌਰ ਨਾਲ ਸੁਣੇ ਮੌਜਜ਼ਾਤ ਨੇ ਹਰ ਨਬੀ ਨੂੰ ਮਿਲੇ ਨੇ ਸਾਡੀਆਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਮੌਜਜ਼ੇ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ ਨੇ ਸੁਣਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਪੱਥਰ ਕਲਮਾ ਪੜ੍ਹਦੇ ਨੇ ਚੰਨ ਟੁੱਟਦਾ ਪਿਆ ਸੂਰਜ ਮੁੜਦਾ ਪਿਆ ਦਰਖਤ ਸਲਾਮ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਇਹ ਮੌਜਜ਼ਾਤ ਨੇ ਨਾ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਔਰ ਉਲਮਾਏ ਅਹਿਲ ਸੁਨਨਤ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਇਹ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਕਮਾਲਾਤ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਣਾਉਂਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਮੌਜਜ਼ੇ ਮਿਲੇ ਨੇ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਆਲਮ ਨੂੰ ਲੇਕਿਨ ਦੋ ਮੌਜਜ਼ੇ ਐਸੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਇਸਲਾਮ ਫੈਲਿਆ ਔਰ ਕਸਰਤ ਨਾਲ ਫੈਲਿਆ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਮੌਜਜ਼ਾਤ ਵਿੱਚੋਂ ਦੋ ਮੌਜਜ਼ੇ ਐਸੇ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਇਸਲਾਮ ਫੈਲਾਇਆ ਮੌਜਜ਼ੇ ਦਾ ਨਤੀਜਾ ਇਹ ਨਿਕਲਦਾ ਜਦੋਂ ਨਬੀ ਵਿਖਾਉਂਦਾ ਨਾ ਮੌਜਜ਼ਾ ਤਾਂ ਉਹਦਾ ਰੱਦ ਅਮਲ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਕਈ ਅੱਖੜ ਅਤੇ ਝਗੜਾਲੂ ਅਤੇ ਜ਼ਿੱਦੀ ਜਿਹੜੇ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦੇ ਉਹ ਨਬੀ ਦਾ ਕਮਾਲ ਵੇਖ ਕੇ ਕਲਮਾ ਪੜ੍ਹ ਲੈਂਦੇ ਕਿਉਂ ਜਨਾਬ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਰਿਹਾ ਜਾਦੂਗਰਾਂ ਨੇ ਕਲਮਾ ਪੜ੍ਹਿਆ ਮੂਸਾ ਦਾ ਕਮਾਲ ਵੇਖ ਕੇ ਕਮਾਲ ਨਬੂਵਤ ਵੇਖ ਕੇ ਕਲਮਾ ਪੜ੍ਹਦੇ ਨੇ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਨੇ ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਨੂੰ ਮੌਜਜ਼ਾਤ ਬੇ ਇੰਤਹਾ ਦਿੱਤੇ ਨੇ ਲੇਕਿਨ ਦੋ ਮੌਜਜ਼ੇ ਐਸੇ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਇਸਲਾਮ ਫੈਲਾਇਆ ਪਹਿਲਾ ਮੌਜਜ਼ਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਹੈ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਕੁਰਾਨ ਮੁਕੱਦਸ ਇਹ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਮੌਜਜ਼ਾ ਕੁਰਾਨ ਮੁਕੱਦਸ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਮੌਜਜ਼ਾ ਅੱਛਾ ਅਤੇ ਮੌਜਜ਼ਾ ਵਿਖਾਇਆ ਸਰਕਾਰ ਨੇ 1400 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਮੌਜਜ਼ਾ ਇਹ ਵਿਖਾਇਆ ਕਿ ਮੁਸ਼ਰਕੀਨ ਨੇ ਮੁਸ਼ਰਕੀਨ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ੇਰ ਓ ਸ਼ਾਇਰੀ ਉੱਤੇ ਦਿਲ ਦਿੰਦੇ ਸਨ ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਤਲਾਕਤ ਲਿਸਾਨੀ ਫਸਾਹਤ ਓ ਬਲਾਗਤ ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਬੜਾ ਇਤਮਾਦ ਰੱਖਦੇ ਸਨ ਅਤੇ ਕਸੀਦੇ ਕਹਿੰਦੇ ਸਨ ਤੁਸੀਂ ਬੰਦ ਕਰ ਲਓ ਜੀ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ੁਆਰਾ ਸਨ ਉਹਨਾਂ ਜਿਸਲੇ ਕਸੀਦਾ ਗੋਈ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਅਤੇ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਨੇ ਮੌਜਜ਼ੇ ਦੇ ਤੌਰ ਉੱਤੇ ਹਜ਼ੂਰ ਉੱਤੇ ਕੁਰਾਨ ਉਤਾਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਉਹ ਬੜੇ ਬੜੇ ਕਸੀਦਾ ਗੋ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਕਸੀਦੇ ਕਾਬੇ ਦੀਆਂ ਦੀਵਾਰਾਂ 'ਤੇ ਲਟਕਾਏ ਜਾਂਦੇ ਸਨ ਔਰ ਪੂਰਾ ਸਾਹਿਬ ਜਿਹਨੂੰ ਮਾਸਟਰ ਪੀਸ ਮੰਨਦੇ ਸਨ ਉਹ ਕਸੀਦੇ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਸ਼ੁਅਰਾ ਜਾਹਲੀ ਉਹ ਕਸੀਦਾ ਗੋਈ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਅਤੇ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇ ਸੀਨੇ 'ਤੇ ਕੁਰਾਨ ਉਤਾਰ ਰਹੇ ਆ ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਅਹਿਲ ਇਲਮ ਜਾਣਦੇ ਹੋ ਜਦੋਂ ਕੁਰਾਨ ਉਤਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਵੱਲਾਹਿ ਮਾ ਹਾਜ਼ਾ ਕਲਾਮੁਲ ਬਸ਼ਰ ਰੱਬ ਦੀ ਕਸਮ ਇਹ ਕਲਾਮ ਬਸ਼ਰ ਦਾ ਕਲਾਮ ਨਹੀਂ ਇਹ ਰੱਬ ਦਾ ਕਲਾਮ ਆਲਾ ਦਤ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਤੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹੈ ਦਬੇ ਲਚੇ ਫੁਸਹਾ ਅਰਬ ਕੇ ਬੜੇ ਬੜੇ ਯਾਰ ਸੁਣਦਾ ਅਰਬ ਦੇ ਬੜੇ ਬੜੇ ਇਮਰਾਨ ਕੈਸ ਅਤੇ ਨਾਬਿਕਾ ਅਤੇ ਦੌੜ ਦੇ ਸ਼ਾਇਰ ਤੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਚੁੱਪ ਗੂੰਗੇ ਬਣ ਕੇ ਬੈਠੇ ਨੇ ਗੂੰਗੇ ਬਣ ਕੇ ਬੈਠੇ ਨੇ ਬਾਰਗਾਹ ਨਬੂਵਤ ਸ਼ਾਇਰ ਆਲਾਦਤ ਕਹਿੰਦੇ ਤੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹੈ ਦਬੇ ਲਚੇ ਫੁਸਹਾ ਅਰਬ ਕੇ ਬੜੇ ਬੜੇ ਤੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹੈ ਦਬੇ ਲਚੇ ਫੁਸਹਾ ਅਰਬ ਕੇ ਬੜੇ ਬੜੇ ਕੋਈ ਜਾਨੇ ਮੂੰਹ ਮੇ ਜ਼ਬਾਨ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਬਲਕਿ ਜਿਸਮ ਮੇ ਜਾਨ ਨਹੀਂ ਮਹਬੂਬਾ ਜਦੋਂ ਕੁਰਾਨ ਉਤਰੇ ਮੌਜਜ਼ੇ ਦਾ ਕਮਾਲ ਇਹ ਵੀ ਕਿ ਮੌਜਜ਼ਾ ਵੇਖ ਕੇ ਕਾਫਰ ਕਲਮਾ ਪੜ੍ਹਦੇ ਨੇ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਸੁਣ ਕੇ ਕਈ ਮੱਕੀ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਕਮਾਲ ਵੇਖ ਕੇ ਬੋਲ ਉੱਠੇ ਕਿ ਇਨਸਾਨ ਦਾ ਕਲਾਮ ਨਹੀਂ ਕਲਮਾ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇ ਮੁਸਤਫਾ ਦੇ ਗੁਲਾਮ ਹੋ ਗਏ ਕਿਉਂ ਜਨਾਬ ਹਰ ਨਬੀ ਦਾ ਮੌਜਜ਼ਾ ਥੋੜ੍ਹੇ ਵਕਤ ਵਾਸਤੇ ਸੀ ਇਹ ਗੱਲ ਗੌਰ ਨਾਲ ਸੁਣੋ ਮੂਸਾ ਦਾ ਡੰਡਾ ਸੱਪ ਬਣਿਆ ਚੰਦ ਸਾਲਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਸੀ ਨਾ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਜਦੋਂ ਟਸਲ ਰਹੀ ਅਤੇ ਸੋਟਾ ਸੁੱਟਿਆ ਸੱਪ ਬਣ ਗਿਆ ਕਹਿ ਲਓ ਸਾਲ ਦੋ ਸਾਲ ਤਿੰਨ ਸਾਲ ਚਾਰ ਸਾਲ ਉਹ ਡੰਡਾ ਚੱਲਦਾ ਰਿਹਾ ਸੱਪ ਬਣਦਾ ਰਿਹਾ ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਖਤਮ ਮੂਸਾ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਤਸ਼ੀਲ ਲੈ ਗਿਆ ਡੰਡਾ ਵੀ ਹੈ ਨਹੀਂ ਅਸਾਏ ਮੂਸਾ ਹੈ ਨਹੀਂ ਈਸਾ ਦਾ ਇਸਲਾਮ ਦਮ ਕਰਦੇ ਸਨ
फूक मारते सन वल कर छड़ते सन ते जिन्ना चिर फूक वजदियां रही हजरत ईसा दियां मुर्दे जिंदा होते रहे अज मुर्दे जिंदा नहीं हो रहे। मौजज़ा थोड़े टाइम वास्ते सी, मूसा अलैहि सलाम का डंडा थोड़े टाइम वास्ते सी, जिन्ना जिन्ना दौरानिया नबूवत का सी वह डंडा चलता रहा। ईसा अलैहि सलाम का दम ते फूक उन्ने चिर वास्ते सी जिन्ना चिर तक उन्हां दी नबूवत सी। दाऊद अलैहि सलाम के नगमे, दाऊद अलैहि सलाम के नगमे उदों तक सन जदों तक जरूरत सी। दाऊद गए नगमे चले गए, मूसा गए डंडा चला गया, ईसा गए फूकां चलिया गई, नबी गए उन्होंने मौजज़े गए। अज कमली वाले का मौजज़ा मौजूद है, नबी भी मौजूद है। नारे नबी, नारे रिसाले, नारे रिसाले, मसलके हक अले सुन्नत व जमात, मसलके हक अले सुन्नत व जमात, अजमत व शान मुस्तफा। मूसा अलैहिस्सलाम का डंडा है नहीं, कमली वाले का कुरान है वे, बेशान अल्लाह। दाऊद के नगमे है नहीं, मुस्तफा का कुरान है वे। ईसा दियां फूकां है नहीं, मुस्तफा का कुरान है वे। ते मौजज़े का कमाल है कि मौजज़ा इस्लाम फैलांदा है, उदों भी इस्लाम फैले अज भी फैलदे कुरान नाल, कुरान नाल, कुरान नाल इस्लाम। अज मैं अलहम्दुलिल्लाह बस्ती वेख के आया बरतानिया, पूरी एक आबादी है लंदन दे एक महला है पूरा जिन्होंने कुरान मुकद्दस पढ़ के इस्लाम कबूल किया, पूरा महला है। इंजीनियर ने डॉक्टर थे इंजीनियर, और लीबिया भी एक कंपनी आई थी जिन्हों में डॉक्टर थे इंजीनियर थे तालीम याफ्ता थे हुनरमंद लोग सन गोरे, तो उन्होंने जिसे कज़ाफ़ी ने कुरान फैलाया तर्जमे करके कुरान पढ़िया डॉक्टर ने, उन्हें आखिया मां और मां के पेट में जड़िया चार हालत ने कि नुथफे का फिर गोश्त बनता है, लोथड़ा बनता है, फिर हड्डिया लगदिया ने, तो चौथे महीने जाके बच्चे भी जान पैंदी है। ये जो प्रोसीजर कुरान ने बयान किया है, जदों कुरान उतरिया सी उदों साइंस है नहीं सी, जदों कुरान उतरिया सी उदों तिब है नहीं सी, जदों कुरान उतरिया सी उदों डॉक्टर है नहीं सन। तो उन्होंने उलमा ने आख्या 1400 साल पहला कुरान उतरिया है, तो कुरान गल्लां वो पिया करदा जो अज साइंस साबित कर रही ने। उन्हें इंजीनियर तो डॉक्टर आख्या कि जोड़ा 1400 साल पहले माँ के शिकम बच्चे की तस्वीर बयान कर रहा है वो रसूल का कलाम अपना नहीं, रब का कलाम है। सुभान अल्लाह, कलमा पढ़ लिया इस्लाम कबूल कर दे, अज भी इस्लाम फैल रहा है, अज भी मेरे मुस्तफा का मौजज़ा मौजूद है, मौजज़ा मौजूद है। तो यह हो सकता भी मौजज़ा होए तो नबी ना होए, डंडा होए तो मूसा ना होए, हो सकता फूक होए तो ईसा ना होए, डंडा होए तो मूसा ना होए, नगमे होन तो दाऊद ना होए, ये नहीं हो सकता। तो जे नगमा है तो दाऊद भी है वे, तो जे डंडा है तो मूसा भी है वे, ते जे थूक है ते ईसा भी है वे, ते जे कुरान है ते मुहम्मद भी है वे। अल्लाह है मेरा रसूल, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, अजमत व शान मुस्तफा, अजमत व शान मुस्तफा। ए मैनू की समझी जनाब, नाम मुस्तफा जी मेरे तो तुम आप ही हिताब मुस्तफा जमील हो तो यह सुर हम तुम ला लियो, मैं हूँ मेरा सुरों का दौर गुजर गया। मैनू आते ने सुर लाओ तो मैं कि सुर लानी थोड़िया अपन ही सुर बड़ी तेज ने इंशाल्लाह। कारी अमीन साहब बैठे ने, इन्हों के साहबजाद गान वध तो वध खतीब ने, अल्लाह इस गराने को आबाद रखे। खैर मैं जी गल अर्ज कर रहे हैं, मौजज़ा इस्लाम फैलांदा है। हजूर के दो मौजज़ात ऐसे ने जोड़े अज भी है तो इस्लाम फैला रहे हैं, एक मौजज़ा कुरान है तो दूसरा मौजज़ा मुहम्मद अरबी का मेहराज। सुभान अल्लाह, मेहराज उन्नबी, मेहराज हजूर का मेहराज। मौजज़ा होंदा ही हो
कि नबी वो काम करके विखांदा है जिहड़ा कोई कर नहीं सकता। क्यों जनाब इहो गल है, जिहड़ा काम उम्मती कर ना सके नबी करके विखांदा है। उतां ही ते आजज़ आउंदे ने ना, वेख के आजज़ आ जांदे ने। जिहड़ा काम कोई उम्मती कर ना सके नबी करके विखांदा। अज भी मेराज हजूर का मौजज़ा है। जेड़ा काम आमिना दे लाल ने करके विखाया यूरोप का प्यो भी नहीं कर सकता, यूरोप का बाप भी नहीं कर सकता, जेड़ा कमाल हजूर ने करके विखाया। इन्हें बड़ी छाल जी डड्डू की छाल आने टिड्डी टपे तो किड़ा पहाड़ ढा रहे। ये टिड्डी जी साइंस की टपी डड्डू की छाल होती ना, डड्डू फुड़कता जो दो तीन फुट की छाल होती डड्डू की मेंढक, क्यों जी इन्नी छुड़ापी है। साइंस के डड्डू ने जो छुड़ापी मारी तो चंद से चढ़ गया, इंज ही होया। साइंस के डड्डू ने जी छुड़ापी मारी तो कि चंद से चढ़ गया, उन्होंने मारो चंद से चले गए, चंद से चले गए। ये गुजारिश है, ये मौजज़ा है नबी का। यूरोप की जी इंतहा है हुण तक ये वही है ना, चंद उत्ते गए। तो असी कलमा पढ़ने वाले कहने यूरोप की कौमो 2.5 लाख मील दूर है चंद, तो अज गए जुमा जुमा 8 दिन 1400 साल पहला आमिना का लाल जो लाड़ा बन के टुरिया जो दूल्हा बन के टुरिया तो ये चंद तो सूरज तो तारे जबीन मुहम्मद का सदका मंगते पे कि चांद सूरज मचल मचल कर जबी की खैरात मांगते थे, के चांद सूरज मचल मचल कर जबी की खैरात मान, के चांद सूरज मचल मचल कर, चांद सूरज मचल मचल कर जबी की खैरात मांगते। खुदा ही दे सब्र, खुदा ही दे, अल्लाह ही सबर दवे, मैं गल कि दसा, खुदा ही दे सबर जाने पुरनम, अल्लाह ही मेनू हौसला दे जाने, ए गल किंज सुना। आला हज़रत कहंदे ने किंज दसा, ये गल तेनू किंज दसा। रजा कहंदा खुदा ही दे सबर जाने पुरनम, दिखाऊं क्यों कर तुझे वो आलम। वो मंजर, वो मंजर किंज दसा तेनू, वो आलम की सी, वो मंजर की सी, वो सीन की सी, अल्लाह ही सबर दे तेनू किंज दसा। खुदा ही दे सबर जाने पुरनम, दिखाऊं क्यों कर तुझे वो आलम, खुदा ही दे सबर जाने पुरनम, खुदा ही दे सब्र जाने पुरनम, दिखाऊं क्यों कर तुझे वो आलम। जब उनको झुरमट में लेके कुदसी जिना का दूल्हा बना रहे थे, जब उनको वो सरवरे किश्वरे रिसालत जो अर्श पर जलवा घर हुए थे, वो सरवरे किश्वरे वो रिसालत दे मुल्क दा बादशाह, कमली बात, वो सरवरे किश्वरे रिसालत, वो सरवरे किश्वरे रिसालत, वो सरवरे किश्वरे रिसालत दे मुल्क दा ताजदार, रिसालत दी शाही दा बादशाह, रसूलां दा ताजदार। खुदा ही दे सब्र जाने पुरनम, दिखाऊं क्यों कर तुझे वो आलम, जब उनको झुरमट में ले के कुदसी जिना का दूल्हा बना रहे थे,
जिना का दूल्हा बना, जन्नत का लाड़ा तैयार हो रहा है, जन्नत का दूल्हा तैयार हो रहा है, ते जमजम दे पानी आए ने, ते कौसर दे पानी आए ने, सलसबील दे पानी आए ने, जिबरील बोके भर भर के बलैल दियां जुल्फां ते पांदा पिया, बोके भर भर जिबरील कौसर दे बोके भर भर के बलैल दियां जुल्फां ते डोलदा पिया। ते रज़ा कहिंदा खुदा ही दे सबर जाने पुरनम, दिखाऊं क्यों कर तुझे वो आलम, जब उनको झुरमट में ले के कुदसी जिना का दूल्हा बना रहे थे। मोजा मेरे नबी पाक का मोजा आज भी इस्लाम पे सुनो मोजे की गल। जिबरील जिबरील एड़ा ताजदार फरिश्तियां दा, तेरा इमाम मलाइका दा, तेरा ताकत दा खजाना है, और जिदे चला ने सटीमा ते पावरा भरिया ने जिस फरिश्ते विच एक वारी आया हजूर दी बारगाह। नबी करीम ने फरमाया जिबरील तेरी स्पीड किन्नी, वाह तेरी स्पीड तेरी रफ्तार किन्नी। आ सुनियो गल, जिबरील किथे सिदरतुल मुंतहा सतवें आसमान उते, उथे तेरा आलना है ते उथे तेरा आशियाना है, उतों आना तू जमीन उते, तेरी रफ्तार के नहीं। हज़ूर ने फरमाया जिबरील अर्ज़ करदे ने या रसूल अल्लाह दुनिया का कोई पैमाना, दुनिया का कोई पैमाना मेरी रफ्तार नाप नहीं सकता, कोई स्पीडोमीटर ऐसा नहीं जिहड़ा मेरी स्पीड नाप सके, कोई पैमाना ऐसा नहीं जिहदे विच मेरी रफ्तार आ सके। आका मेरी रफ्तार का हद बनना ही कोई नहीं, आका मैं मीलों में किंज दसा, हजूर मैं अपनी रफ्तार मीलों में किंज दसा, हिंसे मुक जाएंगे अदब मुक जाएंगे, मेरी रफ्तार हिंसिया में नहीं आती। हजूर ने फरमाया जिबरील तो फिर कोई दस को ऐसा इशारा ही अंदाजा ही पता लगे। सुनियो गल, जिबरील अर्ज कर दे या रसूल अल्लाह पैमाना की दसा तो रफ्तार मेरी की है। हजूर अंदाजा करो मैं सिदरतुल मुंतहा उते सा, सिदरा उते, ते मैनू अल्लाह का हुक्म आया जिबरील, मैं अर्ज की हाँ रब्बे जलील। रब करीम ने फरमाया जिबरीला तू ऐसे सिदरा उते वे, ते जमीन उते जमीन उते ऐसे मंदर वे कि एक बड़ा मुल के मुल के मस बैतुल मुकद्दस के नाल एक मुल के जिदा नाम है किनान, किनान दे मुल्क विच एक जंगल है, जंगल दे विच एक खूह है, उस खूह दी मुंडेर उते मेरा सोना यूसुफ बैठा हो, मेरा पैगंबर यूसुफ बैठा है, यूसुफ बैठा है, मेरा पैगंबर बैठा हुआ है, जिबरील सिदरतुल मुंतहा ते सोना बचपन है, हसीन पैगंबर ते बचपन, नाजा वाला नाज दा परवरदा नबी, हसीन और जमील नबी, हुस्न दा शाहकार नबी, खूह उते वे ते मतलै भरा उन्हों कूसते पे ने, ते जिबरील उन्हों धक्का वजन लगा ते भरा लगे ने खूह विच सुट्टन, खूह विच सुट्टन लगे ने। जिबरील कहिंदा या रसूल अल्लाह मैं सिदरा उते सा, अल्लाह दा हुक्म है या अल्लाह रब्बे जलील ते मेरा हुक्म की है, कम की है। अल्लाह ने फरमाया जिबरील हूँ भरावान ने धक्का मारे तो मेरा सोहना नबी खूह डिगना शुरू हो गया, यूसुफ पाताल भी तो सत्तर गज डूंगा खूह है, तो संगलाख थले पत्थर ने पानी भी तो नोकीले पत्थर ने। जिबरील मैं नहीं चाहता मेरे सोहने नबी दे चेहरे से कोई खराच आ जाए, कोई हुसन उत्ते धब्बा आ जाए, मासूम पैगंबर है, मासूम पैगंबर है, भरावा धक्का मार दिता जिबरील जा जा प्रवास कर, तो यूसुफ खूह विच डिगदे पे ने, बेशतर इस तो कि मेरा सोहना नबी पाताल तक पहुँचे, तू जाके पर विछा दे उहदे कदमां दे थल्ले, पर बिछा दे उहदे कदमां दे थल्ले। ऐ वे रिवायत ते हुण तुसीं गाओ किथे सिदरतुल मुंतहा ते किथे किनान। ते ये भी नहीं जिबरील ने पूछा हज़ूर केड़ा बर्रे आज़म है, केड़ा मुल्क की कोई डायरेक्शन दसो,
कोई अता पता ये अता पता मैं ते तुसी पूछने हैं निगाह वाले वास्ते सारी कायनात सामने होंगी कायनात सामने होंगी कायनात ते हथेली की तरह होंगी यार सुरला नबी पाताल की तरफ जा रहा सी मैं सिदरतुल मुंतहा तो टुरिया आका मैं अपनी तवानाइयां जमा करके ते पूरी ताकत नाल प्रवास करके आया ते अजे सैयदना यूसुफ अद्धा सफर तय किया है पूरा ते अजे थले पहुंचे नहीं आका मैं अपने पर मासूम पैगंबर दियां कदमां दे थले बिछा देते जा प्रवास जिब्रील अल्लामा इकबाल ने अपनी किताब का नाम रखे बाले जिब्रील नाम है ना जी। बाले जिब्रील का माने जिब्रील की प्रवास ते इकबाल के नाम रखने का मकसद ये कि मेरा जो तसव्वुर है ये जिब्रील की प्रवास है मेरा फिक्र मेरा तसव्वुर ये जिब्रील की प्रवास है जिब्रील की प्रवास हजूर ने कहा वाह वाह भाई वाह जिब्रील बड़ी इस रफ्तार तेरी कि 35 अजे 35 गज थले आए ने तो उधरों सिदरा तो टुरिया जिब्रील तो ये 35 गज थले आए ने तो जिब्रील आंदा मैं अपने दोवें पर सैयदना यूसुफ दे कदमां दे थले बिछा दिते ते बड़े नाज और अदाब नाल अपने पैगंबर नूं आराम बाद मैं एक पत्थर उत्ते बिठा दिता वाह अल्लाह हजूर मुस्कुराए फरमाया वाह जिब्रील बड़ी परवाह है जिब्रील आंदा या रसूल अल्लाह एक मौका होर भी आया सी जदों इहदे नालों भी जल्दी जाना पिया इहदे नालों भी हंगामी परवाह एमरजेंसी परवाह की जिब्रील आंदा या रसूल अल्लाह मैं सिदरा उत्ते सा सुने सिदरा उत्ते सा ते अल्लाह दा हुक्म आया हुक्म आया जिब्रील जिब्रील मक्का मुअज़्ज़मा दीआं पहाड़ियां ने ते मिना दा मैदान ते मिना दे विच इक अल्लाह दा सोहणा नबी ते रसूल उन्हें अपने पुत्र नूं जमीन उत्ते लिटाया ते प्यो लिटाया ते रस्सी नाल बन्निया ते बाप छुरी पिया तेज करदा ते पुत्र गर्दन कटाण वास्ते तैयार है ते छुरी तेज करके ते प्यो ने कहना बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर ते इस्माइल भी गर्दन कट जाए ते जिस वक्त जिब्रील कहंदे ने आका जो छुरी रखी ना हज़रत इब्राहिम ने तेज करके ते बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर कह के छुरी चलाने का इरादा ही किया जिब्रील कहंदे ने या रसूल अल्लाह मैं सिदरा उत्ते सा ते उदों छुरी चलाने का इरादा ही किया ते हुज़ूर हंगामी परवास पूरी अपनी कुव्वत मुजतमा करके अपनी तवानाइयां जमा करके हजूर मैं इतनी तेजी दे नाल आया कि अजे बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर कह के छुरी चलाने का इरादा ही कर रहे सन ते मैं जन्नत का बकरा थले रख के थनु इस्माइल नु कट छड़िया था इस्माइल नु कट छड़िया था छुरी चल गई बकरे उत्ते ते जो पट्टियां खुलियां ते इस्माइल शहजादा सामने खड़ा मुस्कुरा सुभान अल्लाह ऐ वे परवाज जिब्रील दी ते मेराज ही सानू दसदा है ये एडियां करंटां वाला एडियां स्पीडां वाला एडियां तवानाइयां वाला इंज हाथ जोड़ के खलोता है क्यों जी इंजी सी बिल्कुल बिल्कुल आपका रहम करो मैं अगे नहीं जा सकता क्यों जी यो गल है बिल्कुल हजूर अगे मैं नहीं जा सकता आका अगे वे ला मकान थले वे मकान अगे वे ला मकान मेरिया परवाजां दी जड़ी हद मकान दे विच हजूर ला मकान दी परवाज दा मैं आती नहीं मैं जिन्नी परवाज करना मकान विच आसमाना ते जाना जमीना ते आना पहाड़ा ते आना मेरी परवाज है मकान तक कमली वालिया मैं मकान का तायरा ते तू ला मकान का तायरे आका मेरिया रफ्तार जिथे खत्म हो गई ने कमली वालिया तेरी रफ्तार का आगाज हो रहा नारे तकबीर नारे रिसाल अजमतो शाने मुस्तफा।
शाने मुस्तफा। और यार सो चल नहीं सकता, चल नहीं सकता फरिश्ता तेरी परवाज के साथ। वाह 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 वाह, चल नहीं सकता, चल नहीं सकता फरिश्ता तेरी रफ्तार के साथ। चल नहीं सकता फरिश्ता तेरी रफ्तार के साथ। और हम सुए हश्र चलेंगे शहे अबरार के साथ। हम सरे हश्र चलेंगे, हम सरे हश्र चलेंगे शहे अबरार के साथ। आखो तुसी भी, हम सरे हश्र चलेंगे शहे अबरार के साथ। काश नसीब हो जाए। हम सरे हश्र चलेंगे शहे अबरार के साथ। हम सरे हश्र चलेंगे शहे अबरार के साथ। और काफला होगा रवां काफला सालार के साथ। काफला होगा रवां काफिला सालार के साथ। हम सरे हश्र चलेंगे शहे अबरार के साथ। और चल नहीं सकता फरिश्ता तेरी रफ्तार के साथ। या रसूल अल्लाह, तवानाइयां जमा करके मैं आया ते नन्हे इस्माइल नु कट के हजूर में बकरा रख दिता ते इस्माइल खड़े मुस्कुरा रहे। मौजूद आज भी ये जरा यूरोप का डड्डू है, ये छड़ापी चंद तक। वाह वाह वाह, यही नजरिया यूरोप ने जरा तरक्की की थी। ये डड्डू छाल मारता है ना मेंढक, तो ये छड़ापी चंद उत्ते चली गई। असी कहने पागलो, तो रफ्तार किन्नी जी 25,000 मील फी घंटा जी इना रॉकेट चलिया सी अमेरिका वाले का 25,000 मील फी घंटा। वो फिर चंद उत्ते उतरे 25,000 मील फी घंटा की रफ्तार उत्ते। तो आ मैं तेन दसा मुहम्मद की रफ्तार। सदके यार रसूल, सदके यार रसूल अल्लाह। हजूर की रफ्तार सरकार के कमालात ते हजूर की शान। रहमतुल आलमीन मेरे आका उमर अज भी मौजज़ा इस्लाम फैला रहा है, फैल रहा है इस्लाम। इन्हें छाल मारी तो गए चंद तक। तो मेरा कमली वाला तो शबे असला का दूला तो नौशहे महराज और शाह सवारे ला मकान। मेरे आका मौला की परवाज जदों तो परवाज दे वे तो फिर शान है वे परवाज की जबरील पिछे तो आमना का लाल अगे उ मेरी एक रिवायत है। और मेरी मेरी थोड़े वास्ते एक कह लो कि हौसला अफजाई की गल। सानू माण है कमली वाले उत्ते, साढ़े पल्ले कुछ नहीं, अगर कुछ है तो हजूर की मुहब्बत है, हजूर का प्यार है। साढ़े तही दामन अमलों तो खाली ने दामन, साढ़े दामन भी अगर है वे तो हजूर का एक आसर है, बस एक सहारा है। जो चले तो हजूर ने फरमाया जबरील मैं चलिया अल्लाह वल चलिया मैं। हल्लका मिन हाजत इलन्ना, जबरील कोई ख्वाहिश है ही, मैं असम्बली विच जा रहा, असम्बली मैं चलिया अल्लाह की असम्बली विच, मैं चलिया अल्लाह ताला की आगोशे रहमत विच। ते कोई गल मंजूर करानी है ते है ही ते दस क्यों इंज होंगे यार तू चले तो इस्लामाबाद चले तो फलाने मैं कोई जो काम करा रहे हैं काम पेंदे ने। जबरील हजूर ने फरमाया कोई काम है ही ते दस चलने रब को। जबरील कहते ने हाँ यार रसूल अल्लाह काम है, वाह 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 वाह, है वे काम की।
ਜਬਰੀਲ ਆਂਦੇ ਨੇ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਕੰਮ ਇਹ ਵੇ ਤਮੰਨਾ ਮੇਰੀ। ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕੀ ਆਕਾ ਅੱਲਾ ਕੋਲੋਂ ਮਨਜ਼ੂਰੀ ਲੈ ਕੇ ਆਓ। ਮਨਜ਼ੂਰੀ ਲੈ ਕੇ ਆਓ। ਤਮੰਨਾ ਕੀ? ਜਬਰੀਲ ਆਂਦੇ ਨੇ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਤਮੰਨਾ ਹੈ ਵੇ ਜਦੋਂ ਸਿਰਾਤ ਉੱਤੇ ਉਮਤਾਂ ਨੇ ਗੁਜ਼ਰਨਾ, ਸਿਰਾਤ ਉੱਤੋਂ ਗੁਜ਼ਰਨਾ ਅਤੇ ਉਮਤਾਂ ਨੇ ਜਦੋਂ ਜਾਣਾ ਤਾਂ ਇਹ ਮੂਸਾ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਦੀ ਉਮਤ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਇਬਰਾਹੀਮ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਦੀ ਉਮਤ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਇਹ ਨੂਹ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਦੀ ਉਮਤ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਉਮਤਾਂ ਜਦੋਂ ਸਿਰਾਤ ਉੱਤੋਂ ਗੁਜ਼ਰਨਾ ਅਤੇ ਇੱਕ ਵੇਲਾ ਆਉਣਾ ਫਿਰ ਜਦੋਂ ਉਮਤ ਮੁਹੰਮਦ ਨੇ ਗੁਜ਼ਰਨਾ। ਹੁਣ ਰਹਿਮਤੁਲਿਲ ਆਲਮੀਨ ਦੀ ਉਮਤ ਦੀ ਵਾਰੀ ਇਹ ਸਿਰਾਤ ਲੰਘਣਾ। ਆਕਾ ਕਾਮੇ ਵੇ ਰਹਿਮਤ ਦੀ ਅਸੈਂਬਲੀ ਵੀ ਚੱਲੇ ਹੋ ਅਤੇ ਮੇਰੀ ਮੇਰੀ ਇੱਕ ਦਰਖਾਸਤ ਮਨਜ਼ੂਰ ਕਰਾ ਕੇ ਲੈ ਆਓ। ਦਰਖਾਸਤ ਦੇ ਵੇ ਅੱਲਾ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਵਿੱਚ ਮੇਰੀ ਦਰਖਾਸਤ ਦੇ ਵੇ, ਅਰਜ਼ ਕਰਿਓ ਆਕਾ ਰੱਬ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਵਿੱਚ ਅਰਜ਼ ਕਰਿਓ। ਜਦੋਂ ਮੈਦਾਨ ਏ ਮਾਸ਼ਰ ਵਿੱਚ ਉਮਤਾਂ ਗੁਜ਼ਰਨਗੀਆਂ ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਉਮਤ ਏ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇ ਗੁਜ਼ਰਨ ਦਾ ਵੇਲਾ ਹੈ ਅਤੇ ਦਰਖਾਸਤ ਮਨਜ਼ੂਰ ਕਰਾ ਲਿਆਓ। ਜਦੋਂ ਯਾਰ ਦੀ ਉਮਤ ਸਿਰਾਤ ਉੱਤੋਂ ਲੰਘਣ ਲੱਗੇਗੀ ਅਤੇ ਅੱਲਾ ਮੈਨੂੰ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦੇ ਦੇਵੇ, ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਪਰ ਸਿਰਾਤ ਉੱਤੇ ਫੈਲਾ ਦੇਵਾਂ, ਸਾਰੇ ਆਪਣੇ ਪਰ ਫੈਲਾ ਦੇਵਾਂ, ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਪਰ ਫੈਲਾ। ਆਕਾ ਮੇਰੀ ਤਮੰਨਾ ਹੈ ਵੇ, ਮੇਰੀ ਤਮੰਨਾ ਹੈ ਵੇ ਮੈਦਾਨ ਏ ਮਾਸ਼ਰ ਵਿੱਚ ਪਰ ਮੇਰੇ ਹੋਣ, ਕਦਮ ਉਮਤ ਏ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇ ਹੋਣ। ਨਾਰੇ ਤਕਬੀਰ, ਅੱਲਾਹ